आधुनिकता। वर्तमान समय में आधुनिकता की परिभाषा बदलती जा रही है। लोगों का मानना है महंगे कपड़े, महंगी गाड़ी, महंगा परफ्यूम, यही आधुनिकता है। अगर यही आधुनिकता है तो फिर ये भगत सिंह, राजा राम मोहन रॉय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ये लोग कौन थे? ये लोग कौन थे जिन्होंने अपने विचारों की क्रांति के द्वारा पूरे देश को परिवर्तित कर दिया था, युवाओं के सीने में आग लगा दी थी, आज़ादी की, स्वतंत्रता की। सिर्फ उन्हें स्वतंत्रता अंग्रेज़ों से ही नहीं चाहिए कि हमारा देश छोड़ो वापस जाओ। उन्हें स्वतंत्रता चाहिए थी उन कुरीतियों से, उन बुराइयों से जो हमारे अपने ही देश में पनप रही थी, जो हमारे अपने ही देश में रीतियों, रिवाजों और परंपराओं के नाम पे चल रही थी। चाहे वो सती प्रथा का विरोध हो, चाहे वो अभिव्यक्ति की आज़ादी हो, प्रेस की स्वतंत्रता हो, या फिर यहाँ तक कि कैदियों के साथ क्या व्यवहार किया जाना चाहिए जेल में, इस पर भी बात की गई। और आज उन्हीं परिवर्तनों का असर हम धरातल पर देख सकते हैं। तो हम एक सेकंड में आधुनिकता की परिभाषा बदल देते हैं कि सिर्फ महंगे कपड़े पहनना या फिर महंगी गाड़ियों में घूमना या फिर पार्टी करना दिन रात, जितना ज़्यादा हम अल्कोहल कंज्यूम कर रहे हैं, क्या यही आधुनिकता है? भाई अपना बौद्धिक स्तर थोड़ा बढ़ाइए और आधुनिकता की परिभाषा को समझने की कोशिश करिए। जो आधुनिकता की परिभाषा आप लोग अपने मन में बना के रखे हैं ना, आधुनिकता की परिभाषा उससे कहीं ऊपर है। इस बात को समझिए।